अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आपको पता चल गया होगा हम क्या बना रहे हैं और आपके सामने है हमारी रेसिपी। ठीक है, तो हम जल्दी जल्दी रेडी करते हैं। क्या बनाना है? हम बना रहे हैं, जी हाँ, दो बकरे के मगज़ के बराबर ये एक मगज़ है। ठीक है, ये हम बनाएंगे। इसको मैंने 3 गिलास पानी में सिरका डाल के कुछ देर भिगो के रखा, फिर इसको वॉश कर लिया। ठीक है, और हमें इसके लिए चाहिए आधा चम्मच मैंने लिया है हाफ टेबल स्पून मैंने लिया है सॉल्ट। ब्लैक पेपर लिया है मैंने 8 अदद। एक दालचीनी का टुकड़ा लिया है। साबुत ये सौंफ ली है मैंने आधा टीस्पून। ठीक है, हाफ टी स्पून। सूखा धनिया लिया है मैंने, ये भी मैंने हाफ टी स्पून लिया है। ठीक है, इसमें जाएगा लेमन जूस, 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट जो मैं आपको सिखा चुकी हूँ। मैं नीचे लिंक भी इसका दे दूँगी। हरी मिर्च चाहिए, और क्या क्या चाहिए और क्या क्या करना है वो आप रेसिपी में मैं आपको साथ साथ बताती जाऊँगी, इसलिए कि हमारा टाइम बच जाए। ठीक है, चूल्हा मैंने जला दिया। ये कढ़ाई मैंने रख दी, इसमें मैं 1 कप पानी डालूँगी। ठीक है, ये थोड़ा सा गर्म हो जाए। गर्म हो गया, अब मैं इसमें मगज़ डालूँगी। ये मैंने डाल दिया और इसको ढाँप दूँगी थोड़ी देर। ठीक है, इसको पूरा 1 मिनट के लिए हम ढाँपेंगे, इसलिए कि वो अच्छे से फूल जाए अंदर से। ठीक है, हमारा 1 मिनट हो गया है, इसको हम चेक करते हैं। जी, ये हमारा फूल गया है। ये इसके जो धागे होते हैं ना, ये इसको हम अलग करेंगे आराम आराम से। तेज़ आंच पे इसको साथ साथ कुक करेंगे। क्योंकि ये मैंने फ्रीज़र में भी रखा हुआ था, अच्छे से ठंडा भी था, जमा हुआ भी है, इसलिए थोड़ा मुझे टाइम लग रहा है। तो ये बहुत 3 मिनट की रेसिपी है। ठीक है, इनके सारे जो धागे बने होते हैं ना, इसको हमने अलग करना है। जी, ये मैंने इसके सारे धागे अलग कर दिए। अभी मैं ना इसमें ये सारा गरम मसाला डालूँगी। नमक मैंने इसमें थोड़ा कम कर दिया है, जो मिकदार मैंने आपको बताई है। उसका रीज़न ये है कि इसमें मैं तिक्का मसाला भी यूज़ करूँगी, और तिक्का मसाला में जो है सॉल्ट ऑलरेडी होता है। ठीक है, ये अदरक लहसुन भी साथ ही डाल दूँगी। ये तिक्का मसाला मैंने लिया, आधा चम्मच है। ठीक है, और ये किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं। इसको हम मिक्स करेंगे, अच्छे से पकाएंगे, कुक करेंगे इसको। जैसे अंडा ऑमलेट नहीं बनाते हैं, उसको ऐसा ऐसा कचूमर कर देते हैं, इसको हमने वैसा ही करना है, कचूमर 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 कचूमर। सही है, और मिर्ची और तिक्का मसाला जो है आपने अपने टेस्ट के मुताबिक करना है। स्पाइसी करना है और डाल दें, और स्पाइसी करना है चिली पाउडर डाल दें, और अगर तिक्का मसाला यूज़ नहीं करना, सिर्फ चिली पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, टेंशन नहीं ले। ये हमारा तिक्का मगज़ है, तो इसलिए मैंने इसमें तिक्का मसाला यूज़ किया। ऐसा ऐसा कुक करेंगे अच्छी तरह। मैंने इसे कचूमर बना दिया। अभी इसका पानी खुश्क हो गया। अभी मैं इसमें ना आधा कप ऑयल डालूँगी। ऑयल, कोई भी कुकिंग ऑयल ले लें। सही है, साथ ही मैंने थोड़ी सी रेड चिली और ऐड की है अपने टेस्ट के मुताबिक। सिर्फ तिक्के मसाले पर मुझे यकीन नहीं है। आप अपने टेस्ट के मुताबिक अगर स्पाइसी चाहते हैं ना तो ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं चाहते हैं तो जितनी मिकदार मैंने बताई है बहुत है। इसको अच्छे से भूनेंगे हम ऑयल में। झटपट जैसे ऑमलेट नहीं बनाते हैं, 3 मिनट में रेडी, ये वो रेसिपी है। और अभी हम लेमन डालेंगे। कि मैं एक पूरा लेमन इसमें यूज़ कर रही हूँ। अगर लेमन नहीं है, आप कोई भी खटाई यूज़ कर सकते हैं, सिरका यूज़ कर सकते हैं, खटाई पाउडर यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको खट्टा पसंद है तो। इससे ना बहुत अच्छा टेस्ट आएगा।
इसको ना हाँ, एक और टिप्स, इसको हल्की आंच पे बिल्कुल नहीं पकाना है, बहुत झटपट बनता है, इसको तेज़ आंच पे बनाना है। और आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और थैंक यू सो मच जो कर रहे हैं, और कमेंट्स में मुझे अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा, ठीक है। और जो आप सीखना चाह रहे हैं मुझे ज़रूर बताएं। अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची काट के। एक मिनट ढाँपूँगी। चूल्हा बंद कर दूँगी। ये हमारी मज़ेदार सा मगज़ जो है, मटन मगज़ टिक्का मगज़, ठीक है, ये रेडी है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट एक मज़ीद अच्छी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।